वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियो में खुश आमदीद, मैं हूँ साकिब उल इस्लाम और मैं हूँ सारा जमान। बैन अल-अक़वामी पाबंदियों के मुकाबले में शुमाली कोरिया की बढ़ती हुई जाहिरियत और क्या यूरोप एक मरतबा फिर दहशतगर्दों के निशाने पर है, तफसीलात आज के शो में। यह है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश View 360। रोहिंग्या बहरान, अमरीका म्यांमार ताल्लुकात पर नजरसानी की बहस। The administration can make it clear that this conduct is unacceptable. पाकिस्तान में हेल्पलाइंस कैसे खवातीन की मदद कर रही हैं? और अमेरिका में पाकिस्तानी खवातीन का मुकाबला हुस्न। लंदन में आज सुबह सबवे ट्रेन के निजाम में धमाके को काउंटर टेररिज्म पुलिसिंग के महकमे ने दहशतगर्दी करार दिया है। धमाका मकामी वक्त के मुताबिक सुबह 8:20 पर एक ट्रेन में हुआ जो स्टेशन पर खड़ी थी। दफ्तर का वक्त होने के बाद ट्रेन और स्टेशन पर मुसाफिरों का रश था। धमाके के बाद भगदड़ मचने से कई लोग जख्मी हुए, तहम किसी की हालत अब तक संगीन नहीं बताई गई। जाए वकुओं से मिलने वाली तस्वीर में एक प्लास्टिक की बाल्टी नजर आई है जिसमें से शोले निकल रहे हैं और कुछ तारें भी लटक रही हैं। ताज़ा तरीन सूरत हाल जानने के लिए हम बात करेंगे लंदन में वॉइस ऑफ अमेरिका के नुमाइंदा हेनरी रिजवेल से। हेनरी, यू आर ऑन द सीन राइट नाउ, प्लीज डिस्क्राइब इट फॉर अस, व्हाट्स द सिचुएशन लुकिंग लाइक? Well, at the moment, a large part of the metro system here in London remains suspended, and a big cordon is operating around the area of Parsons Green where the explosion took place. Police have said they have established that it was an improvised explosive device that appeared to have a timer. Pictures uploaded to social media show what appears to be a bucket inside a plastic bag on fire next to the doors of a carriage on an underground train, with wires trailing out of that bucket. And the suggestion seems to be that this was an improvised explosive device that failed, that it didn't go off properly. Police are saying the incident could have been a lot worse than it was. So far, we know there are 22 casualties, most of them suffering from flash burns from the explosion, none of them thought to be life threatening at this time. All right, so is waqt subway ka jo nizam hai wo ruka hua hai, band hua hai, jis ilake mein ye dhamaka hua uske gird police ne taar laga ke us area ko band kiya hua hai. Jo ek cheez ab tak tehqiqat se samne aayi hai wo ye hai ki is dhamake mein desi saath ka bomb istemal kiya gaya tha, lekin police ka kehna ye hai ki ye bomb sahi tarah se set off nahi hua, nakam ho gaya iska dhamaka, to uski wajah se is waqt jo tasveer dekhi gayi hain unme ek balti mein se dhua nikal raha hai, shole nikal rahe hain jaisa ki maine aapko pehle bhi bataya, aur ab tak Henry Ridgewell ke mutabik 22 अफराद हैं जिन्हें अस्पताल लेके जाया गया है, ज्यादातर को बर्न्स हुए हैं, जली है उनकी स्किन, लेकिन अभी तक किसी की हालत जैसा कि हमने कहा संगीन नहीं बताई गई। हेनरी, यूरोप हैज बीन अ टारगेट ऑफ टेरर अटैक्स रिसेंटली, व्हाट डज द सिक्योरिटी लुक लाइक एट दी स्टेशंस ऑन एन एवरेज डे? Well, you can see behind me, I don't know how clear the picture is for you, but behind me is Earl's Court underground station, which is one of the main hubs on the District Line network. That was the line that was attacked in London this morning. I came through on this line. This is about the closest you can get. And despite assurances from the police that there would be an increased presence, I haven't seen any extra armed officers on the network. There are no cordons around the station behind me. And I guess that underlines the fact that despite this enduring threat, there's probably not much police can do. Millions of people use the London Underground network every day. Millions of people use its roads, and it's very difficult to defend against this kind of terrorism. So on an average day, when a person goes to these stations, do they see any police presence, or they're not there? They're maybe using cameras or other ways of keeping an eye on this. What does an average person see? The average person won't see any police officers on their daily commute unless they're passing through some of the major areas like the big train stations, Victoria and so on, or they're going through Westminster. On the commuter lines on the outskirts of the city, such as Parsons Green, where the attack took place this morning, there aren't armed police officers. There are, of course, security cameras across the network, and the police are using those at the moment to try to establish who staged this attack and where they are now. Okay, so ek aam din mein agarche Europe pichle kuch arse se dehshatgard hamlon ka nishana banaye, lekin Henry Ridgewell ne hame bataya ki ek aam din pe jab koi banda is sabbe nizam se guzarta hai to wo police ki koi bahut badi nafri wahan pe nahi dekhta, police security bahut zyada nazar nahi aati. Haan ye hai ki cameras jagah jagah lage hue hain jinko police is waqt bhi istemal kar rahi hai ye pata lagane ke liye ki ye hamla kisne kiya, aur jis station par hamla hua hai uske ird gird is waqt police badi tadad mein maujood hai, lekin दीगर स्टेशन पे इस वक्त भी कोई बहुत बड़ी तादाद में सिक्योरिटी नजर नहीं आ रही। सो हेनरी, व्हाट कैन वी एक्सपेक्ट नेक्स्ट फ्रॉम दिस इन्वेस्टिगेशन आफ्टर दिस इंसिडेंट? हेनरी, कैन यू हियर मी?
I can hear you now. Sorry, could you repeat the question? Absolutely. What can we expect next? I think we can expect some announcements from the Prime Minister. She's currently hosting a meeting of the emergency so-called COBRA committee at Downing Street to formulate a response. They'll be awaiting reports from the police and the intelligence services. When they establish exactly who staged this attack, then they will know more about whether this was a so-called lone someone acting on their own, or whether it might be part of a larger network that poses a greater risk to London and further afield in Europe. But I think the priority for the police for the time being is trying to find who planted this bomb, because at the moment it appears they might still be at large. तो हेनरी ने बताया कि इस वक्त जो प्राइम मिनिस्टर टेरेसा मे हैं वो उन्होंने एक हंगामी इजलास बुलाया है जिसमें सूरत हाल का जायजा लिया जा रहा है. पुलिस इस वक्त ये पता लगाने की कोशिश कर रही है कि ये हमला क्या किसी तनहा शख्स ने किया या किसी नेटवर्क ने मिलकर ये हमला स्टेज किया है, क्योंकि इस वक्त अभी ये नहीं पता कि जो हमला आवर थे वो क्योंकि अभी तक गिरफ्तार नहीं हुए, इसलिए उनके बारे में अभी तक मुकम्मल तौर पर मालूम पुलिस के पास नहीं है. और यही पता लगाना इस वक्त सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि ये लोन टेररिस्ट अटैक था या किसी नेटवर्क की कार्रवाई थी. हेनरी, थैंक यू वेरी मच फॉर दिस अपडेट फ्रॉम लंडन. और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इस हमले की मजम्मत करते हुए ट्विटर पर कहा है कि ये दहशतगर्द निकम्मे और बीमार जहन वाले लोग हैं. इस मौके पर सदर ने सफरी पाबंदियों के अपने हुक्मनामे की हिमायत भी की और कहा कि इसे मजीद सख्त और तवील होना चाहिए, लेकिन उनके अल्फाज में बेवकूफ़ी ये है कि ऐसी बात कहना मुनासिब नहीं समझा जाता. शुमाली कोरिया की जानिब से आज सुबह जापान की फिजा में मिसाइल दागने को नेटो ने अक़वामे मुत्तहिदा की करारदादों की एक खुली खिलाफ वर्जी करार दिया है और कहा है कि इस पर आलमी रद्दअमल की ज़रूरत है. अमरीका और जापान की दरख्वास्त पर आज अक़वामे मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल का अजलास भी मुनक़िद हो रहा है. मज़ीद तफ़सीलात इस रिपोर्ट में. ये मिसाइल अक़वामे मुत्तहिदा की तरफ से पिछले हफ्ते ही शुमाली कोरिया पर उसके छठे न्यूक्लियर टेस्ट के बाद लगाए जाने वाली पाबंदियों के बाद लॉन्च किया गया. शिमाली जापान में लाउड स्पीकर्स के जरिए लोगों को शिमाली कोरिया के इस मिसाइल से बचने के लिए शेल्टर्स में जाने का कहा गया, जो कि होकाइडो जजीरे के ऊपर से गुजरकर बहरुल काहिल में जा गिरा. हम शुमाली कोरिया को ऐसे इकदाम से बाज रखने के लिए बैन अवी बरदरी में ताउन और रबते को मजबूत बनाने पर काम जारी रखेंगे. हमने इस बात का भी इदा किया है कि हम यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की करारदादों की रोशनी में एक मजीद सख्त मौकफ अपनाएंगे. जनूबी कोरिया की फौज की जानिब से शिमाली कोरिया की इश्ताल अंगेजी के जवाब में समंदर की जानिब एक मिसाइल लॉन्च किया गया. इस मिसाइल ने उतना ही फासला तय किया जितना उसे शिमाली कोरिया के दाल हुकूमत तक पहुंचने में लगता. जनूबी कोरिया के सदर मून जे इन ने सलामती की सूरत हाल पर बहस के लिए नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का एक इजलास बुलाने का मुतालबा किया है. इस सूरत हाल में शुमाली कोरिया से गुफ्तगू करना नामुमकिन है. उसे बैन अल-अक़वामी कम्युनिटी की जानिब से पहले से भी ज्यादा सख्त पाबंदियों का सामना करना पड़ेगा, जिसके बाद वो बातचीत पर मजबूर हो जाएगा. शिमाली कोरिया की जानिब से यह जापान की फजाई हदूद से गुजरने वाला दूसरा मिसाइल था. इससे पहले 29 अगस्त को भी शुमाली कोरिया ने बैलिस्टिक मिसाइल का तजुर्बा किया था, जो जापान के जजीरे होकाइडो के ऊपर से परवाज करता हुआ बहरुल काहिल में जा गिरा था. शुमाली कोरिया जापान को समंदर में डबोने और अमरीका को राख के ढेर में बदलने की धमकी भी दे चुका है. और रोहिंग्या मुसलमानों के मामले पर अमरीकी महकमा खारजा के साथ साथ अब कांग्रेस में भी गौर किया जा रहा है. ये इंसानी बहरान अमरीका और म्यांमार के ताल्लुकात पर किस तरह असरअंदाज हो सकता है, इस बारे में तफसीलात के लिए हम चलेंगे कैपिटल हिल, जहां इस वक्त नदीम याकूब मौजूद हैं. नदीम, अमरीका के अवामी नुमाइंदे क्या कह रहे हैं इस मामले पर? म्यांमार में जो रोहिंग्या मुसलमानों का बहरान है, उसकी वजह से यहाँ पर अमेरिका के जो ताल्लुकात हैं उन पर नज़रसानी की जा रही है. रवायती तौर पर जो जमहूरियत पसंद रहनुमा हैं आंग सान सू ची, उनके साथ अमेरिका के करीबी ताल्लुकात रहे हैं, लेकिन ऐसे लगता है कि अब वो ताल्लुकात भी मुतासिर हो रहे हैं. यहाँ पर कुछ जो अरकान कांग्रेस हैं उन्होंने बर्मा पर दबाव डाला है कि वो इस बहरान को हल करने के लिए कोशिशें तेज़ करें. यहाँ पर जो रिपब्लिकन जमात के सेनेटर हैं जॉन मकेन, उन्होंने इसी हफ्ते के दौरान उस तजवीज़ को वापस ले लिया है जिसमें जो फौजी क़यादत है बर्मा की उसके साथ ताल्लुकात के फरोग के लिए एक तजवीज़ थी.
इसके अलावा जो बदलते हुए जो ताल्लुकात हैं बर्मा और अमेरिका के, उनके बदलते हुए नेचर के बारे में आइए एक देखते हैं एक रिपोर्ट। हजारों की तादाद में रोहिंग्या मुसलमान बांग्लादेश पहुंच रहे हैं। वो बौद्ध अक्सरियत वाले मुल्क म्यांमार से फरार हो रहे हैं। अक्वामे मुत्तहिदा का कहना है कि रोहिंग्या मुसलमानों को वहां नस्ल कुशी जैसी सूरत हाल का सामना है। म्यांमार की हुकूमत इन इल्जामात को मुस्तरद करते हुए तशद्दुद का इल्जाम रोहिंग्या बागियों पर लगाती है। म्यांमार में ताज़ा सूरत हाल ने अमरीका को सोचने पर मजबूर किया है कि वहाँ जमहूरियत का सफर पटरी से उतर तो नहीं गया। बर्मा की हुकूमत को ये बहरान खत्म करना होगा। मेरा ख्याल है कि इंतजामिया वाज़े कर सकती है कि ये रवैया काबिल कबूल नहीं। इस सूरत हाल में सबसे ज्यादा तनकीद मुल्क की रहनुमा आंग सान सू ची पर की जा रही है। एक तवील अरसे से जमहूरियत के लिए तगोदो करने वाली रहनुमा को रोहिंग्या की हालत ज़ार पर खामोश रहने की वजह से सख्त तनकीद का सामना है। तजयकार जोशुआ कर्लैंडसिक ने स्काइप के जरिए बात करते हुए कहा, क्या सूची फौज को रोक सकती है? शायद नहीं, मगर मेरा ख्याल है कि अगर वो चाहें तो कुछ इकदामात कर सकती हैं। अगर वो कत्लो गारत को रोकने की ताकत नहीं रखती तो भी बहुत से लोग चाहते हैं कि वो मसले को तस्लीम तो करें। इसके बजाय नोबेल इनाम याफ्ता रहनुमा ने मसले की अहमियत को कम करने की कोशिश की है और कई दफा तो रोहिंग्या को खतरा करार दिया है, मगर वाशिंगटन में कुछ लोग अब भी उन्हें म्यांमार में जमहूरी तब्दीली के लिए बेहतरीन समझते हैं। मेरा ज़ाती ख्याल है कि अमेरिका की जानिब से उन पर तनकीद और उन्हें लेक्चर देने से कोई फायदा नहीं होगा क्योंकि वो एक मुश्किल सूरत हाल में हैं। मगर ऐसा लगता है कि अमेरिका में अब सब्र का पैमाना लबरेज हो रहा है। अमेरिकी सेनेट के एक गैर जानिबदार ग्रुप ने गुज़श्ता हफ्ते एक करारदाद में आंग सान सू ची पर जोर दिया है कि वो अपने मुतासिर कुन अल्फाज पर अमल करें और रोहिंग्या मुसलमानों के खिलाफ जुल्म के मसले से निपटें। जी, मगर बर्मा में कुछ इंसानी हकूक के लिए काम करने वाले जो रहनुमा हैं उनमें एक हैं मोंग ज़र्नी। उनका कहना है कि इससे पहले कि कुछ और किया जाए अमेरिका को क्यादत करनी चाहिए, लीड लेनी चाहिए कि अक्वामे मुत्तहिदा इस जुल्म को, इस ये जो मसला है उसको उसी तरह से पुकारे जैसे कि वो है। जिसका मतलब ये है कि ये एक, उनका कहना था कि ये एक नस्ल कुशी है और अक्वामे मुत्तहिदा को तस्लीम करना चाहिए कि ये मसला असल में नस्ल कुशी का ही है। जी सर, और नस्ल कुशी एक ऐसा लफ्ज़ है जिससे म्यांमार की हुकूमत को सख्त एतराज़ है और अमेरिका में म्यांमार के सफीर के साथ एक इंटरव्यू खसूसी गुफ्तगू हम आपके लिए लेके आएंगे मंडे के शो में। नदीम, थैंक यू फॉर दिस अपडेट। और पाकिस्तान में खवातीन के लिए कायम की गई हेल्पलाइंस पर रिपोर्ट हम पेश करेंगे प्रोग्राम में आगे चलकर। लंदन हमले की अपडेट्स में दुनिया भर से ताज़ा तरीन खबरों के लिए आइए हमारी वेबसाइट urduvoa.com पर, जहां बहुत से मुनफरिद फीचर्स भी मौजूद हैं जैसे अमेरिका की पहली ऐसी मॉडल से मुलाकात जो हिजाब पहनती हैं, और अमेरिका में पाकिस्तानी खवातीन के एक मुकाबला हुस्न में हम आपको लेके जाएंगे कुछ ही देर में। पहले देखते हैं वर्ल्ड व्यू जिसमें शामिल होती हैं दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों से कुछ अहम और इंटरेस्टिंग खबरों की झलकियाँ। दाइश ने इराक में गुज़िश्ता रोज होने वाले हमलों की जिम्मेदारी कबूल कर ली है। इराक के शहर नसीरिया में एक कार बम धमाके और सिक्योरिटी चेक पोस्ट पर होने वाली फायरिंग से कम अज़ कम 74 अफराद हलाक और 80 से ज़ायद जख्मी हो गए थे। फिलिपाइन में मुल्क के मामलात में मुबैना अमरीकी मुदाखलत के खिलाफ अमरीकी एम्बेसी के सामने एहतजाजी मुजाहरा किया गया। दूसरी जानिब दो बच्चों की हलाकत के बाद सदर रोड्रिगो के मनुष्यात के खिलाफ ऑपरेशन पर भी एहतजाज जारी है। एहतजाज का सिलसिला जारी रहने की सूरत में सदर की जानिब से पूरे मुल्क में इमरजेंसी नाफिज किए जाने का इम्कान है। वियतनाम में डॉक्सरी नामी तूफान के बायस मुल्क के मरकजी इलाके को 80,000 लोगों से खाली करवा लिया गया है। तूफान में तेज बारिश के साथ 175 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चलने वाली हवाओं ने तबाही मचा दी। जर्मन चांसलर आंगला मर्कल ने फ्रैंकफर्ट में 2017 के मोटर शो का इफ्तिताह किया। मोटर शो में लग्जरी कार कंपनी समेत कई कंपनियां नई कारों की नुमाइश कर रही हैं। कार शो 24 सितंबर तक जारी रहेगा। पाकिस्तान के सूबों पंजाब, सिंध और खैबर पख्तूनख्वा में खवातीन को अपने हकूक से आगही और अपने ऊपर मजालिम की दादरसी के लिए सरकारी सतह पर हेल्प लाइन्स काम कर रही हैं। लाहौर से हमारी साथी समन खान बता रही हैं कि पिछले कई सालों से कायम पंजाब हुकूमत की हेल्प लाइन जहां खवातीन के मसाइल के हल में मौसर साबित हो रही है, वहीं औरतों की एक बड़ी अक्सरियत इसकी मौजूदगी से ही लायम है।
मुझे कोई वायलेंस रिलेटेड इशू है या उसके अलावा कोई इशू है तो मुझे नहीं पता मैंने किस हेल्पलाइन पे कॉल करनी है। मैं एक एनजीओ में काम करती हूँ जो कि औरतों के साथ उनका खासतौर पे काम है, तो उसमें हमें इतना बताया गया कि 1043 एक ऐसी हेल्पलाइन है जहाँ पे औरतें कानूनी कोई मदद चाहिए तो वो हेल्पलाइन जो है ना उनके लिए मदद करती है। 1043 की जो बात कर रही हैं तो ये क्या है इसके बारे में थोड़ा सा बताएं जी। फरमाइए आपकी क्या रहनुमाई कर सकते हैं। 1043 ये वो हेल्प लाइन है जिस पर ख्वातीन खुद को दरपेश मुख्तलिफ नोयत के मसाइल का इंदराज करवा सकती हैं। पंजाब हुकूमत के इदारे पंजाब कमीशन ब्राय ख्वातीन की जानिब से 2014 में तश्कील दी गई इस सर्विस ने अब तक 1021 शिकायत का इंदराज किया जिसमें से 525 ख्वातीन के मसाइल हल हो चुके हैं। इस वक्त हमारे पास 445 कंप्लेंट इन प्रोग्रेस है। अगर वो थाने में गई कोई इशू है, वायलेंस टॉर्चर का रिपोर्ट दर्ज नहीं हो रही, हमें हर तरह की कंप्लेंट्स आती हैं। तो ज़्यादातर हमें कंप्लेंट्स प्रॉपर्टी इश्यूज के ऊपर आ रही हैं, वायलेंस टॉर्चर के ऊपर बहुत ज़्यादा आ रही है। जब हमें ये रिपोर्ट आती है तो हम पहले तो कंप्लेनेंट को कहते हैं कि आप इन महकमों से रजू करें और उनको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन देते हैं, कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन। अगर वहाँ से उनको ये पता चलता है कि अभी भी दादरसी नहीं हुई है तो फिर वो हमारे पास आते हैं दोबारा से और फिर हम उन महकमों से खुद ये पूछताछ करते हैं। इस हेल्पलाइन पर ख्वातीन ही ख्वातीन के मसाइल सुनती और उनका हल बताती हैं। वहाँ पे जाके आप सबमिट करवाएं एप्लीकेशन। अगर कोई पुलिस आपके साथ कोऑपरेट नहीं करती, कॉलर्स को नए कानून के मुताबिक रहनुमाई फ्राहम करने की जिम्मेदारी यहाँ काम करने वाली 15 से ज़ायद ख्वातीन नुमाइंदों की है जिन्हें नए कानून से मुतल्लिक तरबियत देने के लिए खातून वकील मौका पर मौजूद रहती है। क्या होती है रिटेलिएशन? तो हर जगह पर कहीं ना कहीं होती है कि वो जब आप अथॉरिटी के ऊपर चेक रखते हैं तो किसी को वो कबूल इतनी जल्दी नहीं होता। बट नाउ ये टाइम आ गया कि लोगों को पता है, उनको पता है कि ये मॉनिटर कर रहे हैं, इन्होंने हमसे पूछना भी है। जैसे हमारा एक मैकेनिज्म है कि हम जब कंप्लेन देते हैं तो उसके ऊपर हम अथॉरिटी को लेटर लिखते हैं कि ये रेफरेंस नंबर है, ये डायरी नंबर है, इस तरह से मसला हुआ था, आप हमें अपडेट करें, आपने इस औरत का काम क्यों नहीं किया है। तो वो उसके ऊपर इंक्वायरी बिठाते हैं या जो भी करते हैं उस तरीके से, वो हमें रिप्लाई विद इन 10 डेज और मैक्सिमम विद इन 15 डेज वो हमें रिप्लाई कर देते हैं। ये हेल्पलाइन मुश्किलात में घिरी ख्वातीन और उनके मसाइल के दरमियान एक पुल का किरदार अदा कर रही है, लेकिन 3 साल गुजरने के बावजूद ख्वातीन की एक बड़ी तादाद उन्हें दरकार इस सहूलत से लाइल